दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, अगर आपके पास Realme का स्मार्टफोन है, उसमें कॉल साउंड की आपको प्रॉब्लम आ रही है या फ़ोन के अंदर आपकी रिंगटोन नहीं बज रही है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो 100% आपकी जो प्रॉब्लम है, साउंड की प्रॉब्लम, जब आपकी कोई कॉल करता है तो रिंगटोन नहीं बजती है तो वो बजना स्टार्ट हो जाएगी। जो मैं आपको तरीका बताऊंगा 100% वर्किंग है। 2 तरीके हैं, बिल्कुल आसान है, अपने फ़ोन में ही करने हैं, कहीं जाने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके आप अपने मोबाइल की सेटिंग में इस तरीके से आएंगे। और यहाँ सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहली सेटिंग ये करनी है, आपको यहाँ पे मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। ठीक है, इस पर आप क्लिक करेंगे। ये आप क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे वाइब्रेट ऑन रिंग, ये आप यहाँ से ऑफ हो तो इसे आप ऑन कर लीजिए। ठीक है, साउंड मोड यहाँ पे अगर आपका वाइब्रेट और साइलेंट मोड है तो इसे आप यहाँ से क्या करेंगे, रिंग कर लेंगे, रिंग। ठीक है, उसके बाद यहाँ मीडिया को आप इस तरीके से, रिंगटोन आपकी यहाँ ऑफ हो सकती है तो इसे आप इस तरीके से बढ़ा लीजिए। ठीक है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे वॉल्यूम बटन, यहाँ पे आप देख सकते हैं मीडिया वॉल्यूम और रिंगटोन वॉल्यूम। तो रिंगटोन वॉल्यूम आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना होगा। उसके बाद आपको ये देखना है कि आपके यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब ऑन तो नहीं है, तो इसे आप बंद कर दीजिए। यहाँ रिंगटोन आपको थोड़ी ऐसी, ठीक है, तो यहाँ पे आप ज़्यादातर अपने उसमें से लगा लेते हैं गाने वाली, तब भी नहीं आती है तो आपको ये वाली लगा लेनी है अपने फ़ोन में से। ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद यहाँ आप देख सकते नोटिफिकेशन साउंड आप देख सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको अपने हिसाब से मैनेज कर लेनी होगी। ठीक है, उसके बाद आप देख सकते हैं अदर सेटिंग, इसमें आप कुछ नहीं करना है, बस आपको बस बैक चलना है। ठीक है, जैसे मैं बैक आ चुका हूँ। एक तो ये सेटिंग है आपकी, इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद आपको सिंपल से क्या करना है, 2-3 सेटिंग और बताऊँगा। ये आपका यहाँ रिंग, वाइब्रेट, साइलेंट, ये आपका होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको रिंग को कर लेना होगा। ठीक है, क्या करना है, रिंग कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे आप ये वाला वॉल्यूम अप और डाउन वाला बटन दबाएंगे, यानी कि अप वाला दबाएंगे तो यहाँ पे 2 डॉट्स मिलेंगे, तो इन्हें आपको इस तरीके से फुल कर लेना होगा। ठीक है, इस तरीके से ये आपको करना है। उसके बाद नेक्स्ट सेटिंग क्या है, आपको सिंपल से कुछ ज़्यादा नहीं करना है। आपका यहाँ पे जो स्पीकर होता है उसमें थोड़ा डस्ट आ गई होगी, तो इससे भी कम आवाज़ आती है, तो उसे आप इस तरीके से साफ़ कर लीजिए। और यहाँ देख लीजिए, साफ़ कर लीजिए उसे। ठीक है, पानी वानी मत लगाइए इसमें, इस तरीके से साफ़ कर लेंगे और आपका वॉल्यूम यानी कि आपका स्पीकर सही हो जाएगा। ठीक है, ये ठीक है। उसके बाद आपको एक सेटिंग और करनी होगी। एक सेटिंग कमाल की है, आपको जाना है अपने इस तरीके से प्ले स्टोर में और यहाँ पे आपको लिखना है वॉल्यूम बूस्टर। क्या लिखना है, वॉल्यूम बूस्टर। ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी होगी, 2 से 2.5 MB की है और आप इसे ऑन करेंगे। उसके बाद इसे परमिशन दे दीजिए। उसके बाद आप देख सकते हैं बूस्ट करनी हो तो ये वाला आप फुल कर दीजिए। ठीक है, और आपका जो वॉल्यूम है फुल हो जाएगा और आपकी जो आवाज़ है रिंगटोन की वो 100% बढ़ जाएगी। ठीक है, यानी कि नहीं आ रही है वो आना स्टार्ट हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं आ रही है तो आपको सिंपल से काम करना, अपने फ़ोन को किसी शॉप पे जाके दिखा देना है, केयर पे जाके, जो भी कंपनी का स्मार्टफोन हो। जैसे Realme का है तो Realme के केयर पे आप दिखा दीजिए। अगर आप जानना चाहते हैं कौन सा केयर कहाँ पे है, ठीक है, कितनी दूरी पर है, तो आप गूगल पे सर्च कीजिए। नया ज़माना है, 5G ज़माना है, आप सर्च भी कर लेंगे। फिलहाल इस वीडियो में लेता हूँ विदा। जय हिंद, वंदे मातरम।